इसलिए तो ये परिंदा आपके सामने होते हुए भी आपको नजर नहीं आएगा। अल्लाह ने अपनी बहुत सी अजीबोगरीब मखलूक को पैदा किया है। क्या आपने कभी इसकी तरह परिंदा देखा है जो पूरा दिन आंखें खोलकर सोता है? अल्लाह का ये परिंदा न सिर्फ अजीब है बल्कि इसकी बातें भी आपको हैरान कर देंगी। इस परिंदे का नाम है पोटो। इसकी सबसे खास बात यह है कि इसकी बड़ी बड़ी आंखें और अजीब शक्ल है। अल्लाह की कुदरत देखिए, ये अपनी आंखें लगभग बंद करके भी पेड़ की टहनी पर बैठ जाता है और ऐसे बैठता है जैसे वो पेड़ का ही हिस्सा हो। पोटो रात में ही शिकार करता है और उसका पसंदीदा खाना कीड़े मकोड़े हैं। आपको जानकर हैरानी हुई कि एक जगह पर ही बिना हिले घंटों तक बैठा रहता है ताकि शिकारी इसे पहचान न सके। इसकी आवाज भी उतनी ही डरावनी होती है जितनी इसकी शक्ल, इसलिए इसे जंगल का घोस्ट बर्ड भी कहते हैं। रात में इसकी आवाज सुनकर रूह कांप जाती है।